तेरा क्या नाम बेटा? सिद्धार्थ श्रीवास्तव जी। सिद्धार्थ जी। तेरे को क्या था? मेरे को एलर्जी थी, ठंडियों में बहुत खांसी आती थी 2011 से। चलो मंडू कहाँ से निकल। हाँ। और मैंने 2016 में आपका वीडियो देखा, उसके बाद प्राणायाम करना शुरू किया। अच्छा। केवल प्राणायाम करने से ही मेरा ठीक हो गया। मैं अनुलोम विलोम, कपालभाति और भ्रष्टिका करता था, उसी से ठीक हो गया। मेरी सिस्टर को सर्वाइकल और डिप्रेशन हो गया था, अभी मेरे साथ आई है वो भी यहाँ पे आने के 3 दिन बाद से वो बिल्कुल ठीक हो गई है। 3 दिन में? 3 दिन में। कहाँ से आए बेटा? प्रयागराज से बाबा जी। प्रयागराज। 3 दिन में बहन को भी ठीक कर लिया, अपने आप को भी 3 प्राणायाम करके भस्त्रिका, कपालभाति, अनुलोम विलोम किया, उसी से अपने आप को भी ठीक कर लिया। और ज़रूरत हुई तो स्वासारी भी ले लिया था बीच में। हाँ, स्वासारी तो ज़बरदस्त है। स्वासारी क्वाथ, स्वासारी प्रवाही, स्वासारी वटी, स्वासारी गोल्ड, जी ज़्यादा जैसी जैसी कंडीशन हो वैसे वैसे ले लो। हाँ, अगले को देना। ओम स्वामी जी, मेरा नाम अभिजीत सिंह राजपूत है, मैं इटारसी मध्य प्रदेश से हूँ। मुझे सर्दी, खांसी, कफ और फीवर हो गया था स्वामी जी बहुत ज़्यादा, तो खाली 1-1.5 दिन में ही मेरा पूरा ठीक हो गया। इसमें पतंजलि वाम और दिव्य धारा और अपना जल नीति, सूत्र नीति। पतंजलि बाम लगा के लेट जाते, रात को लगा के लेटो, सुबह तक ठीक मिलता है। जी स्वामी जी। वो अपना काम करती रहेगी। एक ही दिन में काफ़ी फ़ायदा हो गया था मुझे। चलो खुश रहो। अगले भाई को देना। स्वामी जी के चरणों में कोटि कोटि प्रणाम। स्वामी जी, मैं हैदराबाद से आया हूँ, मेरा नाम संजय कुमार पांडे है। मेरा गले पूरा जाम रहता था, नाक पूरा जाम रहता था 4-5 साल से। यहाँ आके 10 दिन हो गया है। 10 दिन में मैं उज्जैन और अनुलोम विलोम भ्रामरी सब लगभग सभी प्राणायाम किया। मेरा अभी पूरा गले तो 80% ठीक है, नाक भी अभी ठीक है। और मैं ट्रेन का ड्राइविंग करता हूँ, इसलिए मेरा सर में बहुत रात में जग के ट्रेन चलाता है। ट्रेन चलाता हूँ। हाँ। रात में जग के सर में दर्द रहता था, तो अभी तो 10 दिन में थोड़ा भी दर्द पूरा गायब हो गया, थोड़ा भी दर्द नहीं है सर के ऊपर। ये ट्रेन चलाते चलाते इसका इंजन गड़बड़ हो गया।